क्या आप भी उन्हीं लोगों में से हैं जो रोज़ सवेरे उठकर खट्टी डकार, गैस, एसिडिटी के शिकार हैं और अक्सर आप इन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए गर्म पानी और कुछ चूर्ण वगैरह का इस्तेमाल करते हैं? तो इन टेम्परेरी इलाजों को छोड़ें और परमानेंट सॉल्यूशन अपनाएं। दिए गए नंबर पर कॉल करें और एक अपॉइंटमेंट बुक करके अपनी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को दूर करें।